इस यूनिवर्स में मौजूद हर एक चीज की एक आवाज होती है, जैसे बाइक की, ट्रक की, कार की, वैसे ही मेरी और आपकी। इसी प्रकार से हमारे सोलर सिस्टम में मौजूद ग्रहों की भी आवाज होती है। तो आइए मैं आपको सुनाता हूँ उन ग्रहों की आवाज जो नासा ने रिकॉर्ड की है। नंबर 1, मरकरी। मरकरी की आवाज कुछ ऐसी आती है। नंबर 2, वीनस। वीनस की आवाज कुछ ऐसी आती है। एंड लास्ट इज नंबर 3, अर्थ। ये है हमारी पृथ्वी की आवाज।